गाय और उसका बछड़ा पूरे दिन खेत में मेहनत करते थे और मेहनत करके उन्होंने मक्का उगाओ। धीरे धीरे मक्के का पौधा होता है और पानी दो और मक्के का पौधा उगाया। लेकिन एक दिन बंदर अपनी तलवार के साथ आता है और मक्के को काटता है। उसे मक्का काटते हुए देख लेती है और देखकर उसके पास जाती है तो बंदर उसे तलवार मार के मार देता है। उधर बछड़ा देख रहा था और बछड़े ने पुलिस को फोन किया। पुलिस ने बछड़े की बात सुनकर बंदर को जेल में ले गई।